आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Realme GT मास्टर एडिशन के बारे में। देखते हैं इस फ़ोन के क्या क्या फीचर्स हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देख सकते हो Realme GT स्मार्टफोन का बॉक्स। इसके पीछे आप देख सकते हो फ़ोन के कुछ खास फीचर्स। तो चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले हमको देखने को मिलती है एक स्लिट के अंदर हमको देखने को मिलते हैं कुछ बेसिक पेपर वर्क जो देते हैं आपके फ़ोन के बारे में पूरी जानकारी, जैसे क्विक स्टार्ट गाइड, एक सेफ्टी इंफॉर्मेशन, इनको रखते हैं साथ में। इसके बाद हमको देखने को मिलता है Realme GT मास्टर एडिशन स्मार्टफोन विद पंच बेजल डिस्प्ले के साथ में। इस फ़ोन की बैक की बात करें तो इसमें मिलता है हमको 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप विद Realme की ब्रांडिंग के साथ में। इसके बाद हम देखने को मिलते हैं कुछ एसेसरीज जैसे सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस जो कि आपके फ़ोन को रखता है सेफ। इसके अलावा हमको देखने को मिलते हैं एक USB Type-C केबल डाटा ट्रांसफरिंग के लिए, और इसके बाद हमको देखने को मिलता है एक पावर अडेप्टर। इसके अलावा हम बात करें तो हमको देखने को मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल। कुछ और ख़ास फीचर्स की बात करें तो इसमें डिस्प्ले हमको देखने को मिलता है 6.43 इंच सुपर एमोलेड डिस्प्ले जो कि काम करता है 409 ppi पे विद 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। इस फ़ोन के अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें मिलता है हमको पंच बेजल डिस्प्ले विद कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास के साथ में। इसके राइट साइड हमको देखने को मिलता है पावर बटन, ऑपोजिट साइड हमको देखने को मिलता है वॉल्यूम रॉकर, एक सिम ट्रे। इस फ़ोन के बॉटम में हमको देखने को मिलता है USB Type-C पोर्ट, एक स्पीकर ग्रिल। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें मिलता है हमको Qualcomm स्नैपड्रैगन 778 ऑक्टा कोर प्रोसेसर जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर माना जाता है गेमिंग के हिसाब से। अगर आप गेमिंग करते हो तो बहुत अच्छा फ़ोन है ये आपके लिए। इस फ़ोन के अगर स्टोरेज की बात करें तो इसमें मिलता है हमको 8GB रैम 256GB इंटरनल स्टोरेज के साथ में। इस फ़ोन के अगर हम बैटरी लाइफ की बात करें तो इसमें मिलती है हमको 4300 mAh की बैटरी जो कि चार्ज होती है 65 वोट फास्ट चार्जर के साथ। इस फ़ोन के अगर हम कैमरे की डिटेल में बात करें तो इसमें मिलता है हमको 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप विद 64 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का हमको देखने को मिलता है इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा एंड 2 मेगापिक्सल का हमको इसमें दिख रहा है मैक्रो कैमरा। इस फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें मिलता है हमको 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा। यह फ़ोन काम करता है एंड्रॉइड